बोलिए क्या बात है। इस लड़की से मैंने शादी किया था, उसने मेरे साथ छल कपट करके धोखा किया। मैंने मेरे माँ बाप से उसके ऊपर विश्वास किया था, लेकिन उसने मेरे साथ साजिश करके मेरे ऊपर मुकदमा डाल दिया। का मुकदमा डाल दिया। 498 दहेज का केस किया मेरे ऊपर। पिताजी का नाम क्या है? सरेमल जी। रमेश कुमार उर्फ प्रिंस नाम है। केस लगा है, कैरियर उच्च होगा, मुकदमा पक्ष में होगा। आपके पिता सरेमान जी हैं, लड़की ने धोखा दिया, उसको दंड प्राप्त होगा। कानूनी प्रक्रिया पर बने रहे। चलो